गाइस, सुबह सुबह ड्यूटी निकल गया। देख सकते हो ये हमारा लड़का है, ठीक है। इधर हमारा लड़का है। ये जो रास्ता देख रहे हो, ये जो रास्ता बिल्डिंग, थोड़ा दिखा देता हूँ। इधर का बिल्डिंग देख सकते हो। इधर जो रास्ता है इसमें काम होता है। अभी काम करने के लिए जाऊँगा, ठीक है। देख सकते हो सूरज उठ रहा है, वो उठ रहा पीछे से, देख सकते हो। अभी और पीछे गाड़ी है, देख सकते हो। इधर नाइट शोर में गाड़ी चल रहा है। इधर सूरज उठ रहा है, उधर ड्यूटी पे भी जाने वाला हूँ, ठीक है। अभी कोई जॉगिंग कर रहा है, उसको छोड़ो। अभी चलो काम पे चलते हैं।